हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। सो फ्रेंड्स, देख सकते हैं एक रेडमी का फ़ोन है जो उसमें जो डिस्प्ले कनेक्टर है वो निकल चुका है और इसकी जो MIP लाइन होती है, जो डिस्प्ले में ग्राफिक की लाइन होती है, वो ट्रैक इसके मिसिंग है। तो इसे हम माइक्रो जंपर करके इसके पैड्स हम बनाएंगे। उसके बाद हम इसको कनेक्टर मिटाएंगे। तो वीडियो देखने से पहले अगर हमारे चैनल पर नए जुड़े हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। बहुत सारे हार्डवेयर सॉफ्टवेयर eMMC UFS के आपको नए वीडियो देखने को मिलेंगे। सो फ्रेंड्स, पहले तो हम इसे जो 0.02 वाला माइक्रो जंपर होता है, हम इसे जंपर करेंगे। तो इसे आप PPD यूज़ मत करिए। इसको हम जो शोल्डर वायर होता है, जो कतील बोलते हैं, वो यूज़ करेंगे। इससे क्या होता है, जो अपना जंपर है वो परफेक्ट बैठ जाता है। अगर आप PPD लगाएंगे यहाँ पे तो PPD से आपको जंपर निकल सकता है जल्दी। तो जितने भी ड्यूल कॉइल है वहाँ पे हम जो हमारे 6 ट्रैक कट है वहाँ पे हम ये पहले जंपर करेंगे। तो ये MIP के बाजू में जो एक ग्राउंड होता है उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो देख सकते हैं हमारे जो वर्किंग वाले ट्रैक है हम वहाँ पे जंपर कर रहे हैं। तो हमारी जो सोल्डर मशीन है T12X है, जो आपको माइक्रो जंपर में भी काम को आती है या फिर IC के वर्क को भी काम की आती है। तो आप कोई भी सोल्डर मशीन यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको IC के पैड या फिर कनेक्टर के पैड बनाने को नहीं आता है तो ये वीडियो देख के आप बहुत सारा नॉलेज ले सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो देख सकते हैं हमारा जो मिसिंग पैड है वो हमने जंपर कर लिया है। तो हम इसे अच्छे से फोल्ड करेंगे। जितना ज़रूरत है उतना रख के हम इसे कट करके इसको फोल्ड करेंगे। अब बड़ा जंपर वायर इसे यूज़ मत करिए, जो अपना रेगुलर जंपर वायर आता है। तो उससे क्या होता है कि इसकी हाइट बढ़ जाएगी और आपका कनेक्टर अच्छे से नहीं बैठेगा। अगर आपके पास माइक्रो जंपर वायर नहीं है तो किसी भी खराब रिंगर या स्पीकर के अंदर का आप वायर निकाल के भी यूज़ कर सकते हैं। तो देख सकते हैं इसे हमने अच्छे से फोल्ड कर लिया है। अब हम इसे UV ग्लू लगा के इसको UV लाइट की मदद से इसको सुखाएंगे। तो देख सकते हैं जो UV ग्लू है वो रिलीफ कंपनी का है।
तो देख सकते हैं हमने ईवी ग्लू लगा लिया है। अब हम इसे ईवी लाइट की मदद से इसको 5 मिनट तक यहाँ पे सुखाएंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, इसको हमारा जो अभी वर्किंग जो ट्रैक है हम इसे अच्छे से स्क्रैच करेंगे। आपके जो वर्किंग ट्रैक्स है उसको अच्छे से स्क्रैच करके आपको इसे नॉर्मली रिसोल्ड करना है। ईवी ग्लू की मदद से हमारा ट्रैक जो है वो नहीं निकलेगा। बहुत सारे लोगों को ये प्रोसेस पता होंगी, तो ये वीडियो को स्किप करिए। और जो नए हैं, जो फ्रेशर्स है, उनके लिए ये बहुत ही फायदेमंद वीडियो रहेगा। तो देख सकते हैं हमारे जो वर्किंग वाले ट्रैक्स है वो अच्छे से निकल चुके हैं। हम इसे फ्लेक्स लगा के इसको रिसोल्ड करेंगे। उसके बाद हम इसको कनेक्टर बिठाएंगे। तो फ्रेंड्स, रिसोल्ड के लिए आप पीपीडी का यूज़ मत करिए। आप इसे जो सोल्डर वायर आता है, कतील आता है, उससे ही आपको रिसोल्ड करना है। तो हम इसे आप डिस्प्ले कनेक्टर बिठाएंगे। जो कनेक्टर बिठाने का जो टेम्परेचर रहेगा हमारा 3857 का, ये रहेगा 0, और जो टेम्परेचर रहेगा वो 310 या 320 के आसपास आपको रखना है। इससे आपका कनेक्टर नहीं गिरेगा। और जो हमारा असेंबली है, कंटिन्यूसली आपको घुमाने का है। एक जगह पे आप रखेंगे तो कनेक्टर आपका जल जाएगा। अगर वीडियो से कुछ सीखने मिला है तो लाइक भी जरूर करें।
गए हो या फिर कनेक्टर प्लेट रख गए हो और फिर बनाने में तकलीफ हो रही है तो हमारे एड्रेस पे आप भेज सकते हो। या फिर कोई भी डबल डेकर मोबाइल हो, अपडेट मोबाइल हो या फिर eMMC वाले मोबाइल हो तो आप हमारे एड्रेस पे भेज सकते हैं, आपको कुरियर करके रिपेयर करके मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू वेरी मच।